दोस्तों क्या आप लोग भी छींक को रोकने का प्रयास करते हो? जब आप लोग कहीं पर गए हो या फिर किसी के सामने हो तब भी छींक रोकने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। ऐसा क्यों है चलिए जानते हैं। जैसे हमारे घर में जानवर घुस आता है तो हम उसे भगाने की पूरी कोशिश करते हैं। इसी प्रकार जब हमारी नाक में दूसरा पार्टिकल घुस आता है तो हमारी बॉडी उसे भगाने के लिए बहुत तेजी से हवा का दबाव फेंकती है और नाक से निकलने वाली छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर पर आवर से लेकर 300 किलोमीटर पर आवर तक हो सकती है। इतनी रफ्तार से छींक आने पर ये पार्टिकल 15 से 20 फीट की दूरी पर गिरते हैं। अगर ये पार्टिकल एक छींक से नहीं निकलते हैं तो लगातार 2-3 छींक आती हैं, जिससे वो पार्टिकल पूरी तरह बाहर निकल जाते हैं। जब आप अपनी बॉडी के अंदर इतने प्रेशर को रोक के रखते हो तो यह आपके कान के पर्दे को फाड़ सकता है। आंख के पीछे जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो भी फट सकती हैं। यह हमारे फेफड़ों को फाड़ सकता है और वोकल कार्ड्स यानी जिससे हम बोलते हैं उन्हें भी फाड़ सकता है। यह हमें बुरी तरह बीमार बना सकता है। इसलिए आप अपने छींक को कभी भी नहीं रोकिएगा। जानकारी पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए।